बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, हिचकी रोकने का फौरी इलाज। हिचकी मिनटों में ख़त्म। हिचकी एक ऐसा मर्ज़ है कि जो ज़्यादातर जिगर की ख़राबी की वजह से होता है, मैदे की वजह से जिगर ख़राब होता है, उसकी वजह से होता है। इसको रोकने के लिए, ख़त्म करने के लिए 3 छोटे-छोटे से नुस्खे लाए हूँ, तेज़ बाज़ाफ़ है, फ़ौरी काम करते हैं। नंबर 1, हिचकी रोकने के लिए देसी घी जो होता है ना, उसमें सूजी का हलवा बनाकर खाएँ। चंद दिन खाएँ, हमेशा के लिए छिटकी हो जाएगी। जिगर में जो खुश्की है, सुद्दे वो दूर हो जाएंगे। नंबर 2, बर्फ़ की डली लेके ना मुँह में रख के चूसें, उससे भी हिचकी रुक जाती है। नंबर 3, गिंडेरी लेके ना उसको चबाएं और आस्ता आस्ता ना उसका रस चूसें। हिचकी मिनटों सेकंडों में रुकती है। नाज़रीन कराम, इस तरह के और मज़ीद रेमेडीज़ देखने के लिए मेरे चैनल हकीम लाडला को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।